रामेश्वर, आज की वीडियो मेरे बजीज के बेबीज के बारे में है। बच्चों वाली वीडियो मैंने आपसे कहा था कि मैं अपने बजीज को चेंज करूंगी। मैंने चेंज कर लिया था और मैं एक्सपायर ले आई थी। मैं अगर आपको उस टाइम दिखाती तो अपने एक्सपायर के बेबी निकल आए हैं। वो बहुत प्यारे से हैं। तो टाइम वेस्ट नहीं करते और चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। ये जो आप वीडियो देख रहे हैं ये 1 मंथ पहले की वीडियो है। बेबीज बहुत छोटे थे उस टाइम। ग्रीन वाली इनकी मम्मा है और मम्मा के साथ जो बैठा है वो इनके पापा हैं। ये दोनों इनकी मम्मा पापा हैं। थ्री बेबीज निकले हैं और बाकी एग्स खराब हो गए थे। बड़ीज हैं, बेबीज हैं इनके। 2 बड़े हैं और एक छोटा सा है, नन्हा सा प्यारा सा। इधर आओ। ये येलो वाला ना बहुत तेज है। क्या कर रहे बेबी? क्या करना है बेबी? क्या करना है? क्या करना है? आ जाओ, आप आओ, आप मेरे पास। कब छोड़ो। येलो वाला ना बहुत तेज है, अरमिश की तरह। अरमिश भी इसे पसंद करती है और वो भी इस तरह। जैसे इसे पकड़ो ना भागने शुरू हो जाता है। ये देखा? जाओ। कहाँ जाना है? कहाँ जाना है? आप तो आओगे ना मेरे पास? अभी ये केज में थे तो मैंने टेम कर दी। ये टेम हो ही नहीं रहे थे। वो हो जाए। मैं बहुत कोशिश कर रही हूँ कि ये टेम हो जाए। ये आसानी से आ जाता है। क्या करना है? चलो मेरा ये मेरे साथ बहुत मस्तियाँ कर रहे हैं। बेबी क्या कर रहे हो? इधर अब तो आ जाना बेबी। वो तो आ ही नहीं रहा। ये अरमिश का है और ये जो 2 ग्रीन हैं ये मेरे हैं। ये बहुत क्यूट हैं। क्यूटी बेबी इधर आओ। इधर कहाँ भाग ली? इधर बहुत तेज हो आप। इधर आओ। पकड़ लिया ना मैंने आपको। चलो तुम करो। काफ़ी टाइम हो गया था मुझे बाहर निकाले हुए। मुझे ऐसा लग रहा था कि इन्हें प्यास लगी है तो मैंने इन्हें पानी दे दिया। तीनों मेरे पास आ गए और पानी पीने लग गए। बहुत मज़े से पानी पी रहे थे ये। like a Hellcat.
बहुत प्यारी है, यूनिक टेल है और ये शरीफ सा भी है। हाथ पे आराम से बैठा रहता है, छोटा सा नन्हा सा। ये येलो वाला तो बहुत ही प्यारा है। अब मैंने इनके साथ बहुत खेल लिया, तो अब मैं इन्हें वापस केज के अंदर डाल दूंगी। अब तो सो गई है इनके साथ खेल खेल के। चलो दीदी घर चल। अगर आपको पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट भी करना। कितने प्यारे हैं ना छोटे से।